हेलो दोस्तों, मैं हूं जगदीश जोशी। आज के इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा कि हमारी पीसीबी में अगर कोई भी फॉल्ट आ जाता है तो हम उसको किस तरीके से ठीक करें। लास्ट वीडियो जो हम लोगों ने करी थी जिसमें हमने देखा था कि पीसीबी में किस तरीके से हम लोग अगर डायोड खराब हो जाए तो डायोड को किस तरीके से हम लोग चेक करें, क्योंकि हमारे पीसीबी में बहुत सारे हम लोग डायोड्स यूज करते हैं, ट्रांजिस्टर्स को यूज करते हैं, बाकी कैपेसिटर्स को यूज करते हैं। तो अगर इनमें से कोई भी कंपोनेंट हमारा फॉल्टी हो जाता है, कोई भी कंपोनेंट हमारा खराब हो जाता है, तो उस कंपोनेंट को हम लोग किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने डायोड को देखा था। आज के इस वीडियो में मैं आपको ट्रांजिस्टर के बारे में बताऊंगा कि सबसे पहले तो हम लोग ये देखेंगे कि ट्रांजिस्टर पीएनपी है या एनपीएन, वो हम लोग किस तरीके से एक मल्टीमीटर की हेल्प से चेक कर सकते हैं। मल्टीमीटर के अलावा और कौन कौन से तरीके हो सकते हैं ट्रांजिस्टर को चेक करने के, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन हम इस वीडियो में मल्टीमीटर को यूज करने वाले हैं। JLCPCB.com से मैंने कुछ पीसीबीज को ऑर्डर किया हुआ था, तो यहाँ पे ये पीसीबी मेरे को डिलीवर हो गई हैं। ठीक है, यहाँ पे कुछ पीसीबीज हैं और मैं ज़्यादातर जो पीसीबीज को ऑर्डर करता हूँ वो अपने पीएलसी के रिले बोर्ड के लिए यूज करता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास ये जो आपको पीसीबी दिख रही है, ये पीसीबी हम लोग यूज करते हैं पीएलसी के रिले बोर्ड के लिए, और इसमें हम लोग नॉर्मल रिले को लगाते हैं और रिले को लगाने के बाद हम इसको पीएलसी के रिले बोर्ड में यूज करते हैं। ये वाली जो पीसीबी आपको दिख रही है ये भी हम लोग रिले बोर्ड में यूज करते हैं, और ये वाली जो आपको पीसीबी दिख रही है ये पीसीबी भी हम लोग रिले बोर्ड में यूज करते हैं। और अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे आपको ऐसी बहुत सी पीसीबीज मिल जाएंगी जो कि मैंने JLCPCB.com से ऑर्डर करी हुई है, और इनको हम लोग अपने प्रोजेक्ट में यूज करते रहते हैं। अगर आप लोग भी JLCPCB.com से या फिर अगर आप लोग भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट के लिए पीसीबीज को सर्च कर रहे हैं, पीसीबी डिजाइन करने का सोच रहे हैं, तो आप लोग JLCPCB.com पे जाओ, वहाँ से आप पीसीबीज को डिजाइन भी कर सकते हो। इस तरीके की पीसीबीज को आप लोग खुद से डिजाइन कर सकते हो, और खुद से डिजाइन करने के बाद आप इन पीसीबीज को ऑर्डर भी कर सकते हो। तो ऑर्डर किस तरीके से करना है, गर्वर फाइल किस तरीके से अपलोड करनी है, किस तरीके से गर्वर फाइल बनानी है, उसकी वीडियोस आपको लर्न EEE में मिल जाएगी। अगर आप लोग पीसीबी में देखो ना, तो यहाँ पे हम लोग बहुत सारे ट्रांजिस्टर्स को यूज करते हैं। एक ट्रांजिस्टर हमारा यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है, अगर आप लोग ध्यान से देखो तो, और एक सेम इसी तरीके का कंपोनेंट हमारा यहाँ पर भी लगा हुआ है। अगर आप लोग इसको ध्यान से देखो तो यहाँ पर आपको दिखेगा ये वाला जो हमारा कंपोनेंट है, ये वाला कंपोनेंट हमारा ट्रांजिस्टर नहीं है, ये हमारा एक वोल्टेज रेगुलेटर है जो कि 5 वोल्ट का है। अब इसकी वैल्यू है 78L05। L05 का मतलब है कि ये हमारा 5 वोल्ट का वोल्टेज रेगुलेटर है। ठीक है, बट इसका और इसका दोनों को अगर आप लोग देखोगे तो आपको दोनों ही एक जैसे दिखेंगे, लेकिन ये अलग है और ये अलग है। ठीक है, ये हमारा सिंपल ट्रांजिस्टर है 547 का, एंड ये हमारा 78L05 का एक वोल्टेज रेगुलेटर है। ओके, तो अभी मेरे पास देखो यहाँ पे बहुत सारे मेरे पास ट्रांजिस्टर पड़े हुए हैं। ठीक है, इसको हम लोग रख देते हैं साइड में, और यहाँ पे देखोगे आप तो मेरे पास बहुत सारे ट्रांजिस्टर्स हैं और बहुत सारे और भी कंपोनेंट हैं। ठीक है, आईसी वगैरह और कैपेसिटर। अगर हम आईसी की बात करें तो आईसी भी मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से हम लोग आईसी को चेक करते हैं और किस आईसी का क्या काम होता है, वो सारी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उसके लिए आपको वीडियो के नीचे कमेंट करके बताना पड़ेगा कि आपको पहले कौन सी वीडियो चाहिए। तो यहाँ पे फिलहाल मेरे पास देखो ये 2 ट्रांजिस्टर्स हैं। अब इन दोनों ट्रांजिस्टर में से एक पीएनपी है और एक एनपीएन है। चलो मैं इन दोनों की वैल्यू आपको बता देता हूँ। एक ट्रांजिस्टर जो है हमारे पास, ये वाला ट्रांजिस्टर जो है, इसका वैल्यू है BC547। ठीक है, और इस वाले ट्रांजिस्टर की वैल्यू है A1015। ठीक है, तो आप लोग बता सकते हो कि इन दोनों ट्रांजिस्टर में से कौन सा एनपीएन है और कौन सा पीएनपी है। अगर आप लोगों को पता हो, अगर आप लोग इन ट्रांजिस्टर्स को या इन कंपोनेंट्स को अगर आप लोग यूज करते हो, वैसे BC547 548 तो आप लोगों ने बहुत यूज किया होगा। अगर आप लोग कॉलेजेस में आप लोगों ने प्रोजेक्ट्स बनाए होंगे तो वहाँ पर आपने बहुत यूज किया होगा। तो ये BC547 और 548 ट्रांजिस्टर जो है वो बहुत ज़्यादा यूज होते हैं, और BC547 की जगह आप लोग 2N2222A भी यूज कर सकते हो। मतलब कि 547 और 2N2222 ये ट्रांजिस्टर्स जो होते हैं इनको हम लोग बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। ठीक है, अब हम लोग बात कर रहे थे पीएनपी और एनपीएन की, कि इन दोनों ट्रांजिस्टर्स को हम लोग किस तरीके से चेक करें कि भाई पीएनपी कौन सा है और एनपीएन कौन सा है। उसके लिए हमको एक नॉर्मल ये समझना पड़ेगा कि ट्रांजिस्टर्स में देखो, पहली चीज़ तो ट्रांजिस्टर में 3 लैग होते हैं, यानी कि 3 टांगें होती हैं ट्रांजिस्टर्स में। अगर आप कोई भी ट्रांजिस्टर लोगे तो उसके अंदर आपको 3 टांगें मिलेंगी, और जो आपको ये टांगें दिख रही है ना, इनको बोला जाता है एमीटर, कलेक्टर और बेस।
ओके, एक ट्रांजिस्टर के अंदर एमिटर, कलेक्टर और बेस ये नाम होते हैं इन लैग्स के, यानी कि इन टांगों के एमिटर, कलेक्टर और बेस नाम होते हैं। इसी तरीके से अलग अलग आपको सभी ट्रांजिस्टर में मिल जाएंगे। अब लेकिन किसी भी ट्रांजिस्टर को अगर आप लो, ये हमारे पास एक एनपीएन ट्रांजिस्टर है और एक ये पीएनपी ट्रांजिस्टर है, ठीक है। लेकिन इन ट्रांजिस्टर में एमिटर कौन सा है, कलेक्टर कौन सा है और बेस कौन सा है, वो डिपेंड करता है इनके पिन डायग्राम पे। अगर आप लोग इनका गूगल पे पिन डायग्राम देखो, आप लोग गूगल करो और गूगल करके चेक करो कि BC547 का पिन डायग्राम क्या होता है। अब मैं आपको एक यहाँ पे देखो साइड में, यहाँ पे एक इमेज में आपको दिखा रहा हूँ जहाँ पे आपको 1015 का पिन डायग्राम दिख रहा होगा और BC547 का पिन डायग्राम दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आप लोग देखो, जो 1015 वाला ट्रांजिस्टर है, इसमें आपको यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड वाली जो यहाँ पे टांग है, ये वाला जो लैग है ये हमारा एमीटर है, जो बीच वाला लैग है ये हमारा कलेक्टर है और सबसे राइट वाला जो है हमारा लास्ट वाला थर्ड वाला ये हमारा बेस है। लेकिन अगर मैं इसी को एक 547 ट्रांजिस्टर की बात करूं तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे उल्टा होता है। यहाँ पे आपका जो राइट साइड वाला पहला जो लैग है ना, ये आपका एमीटर होगा, बीच वाला आपका बेस होगा और सबसे लास्ट वाला जो होगा वो आपका कलेक्टर होगा। जब इनके पिन डायग्राम्स ही अलग होते हैं, सारे ट्रांजिस्टर्स के यहाँ पे पिन डायग्राम्स अलग मिलेंगे आपको, ठीक है, यानी कि अलग अलग वैल्यू का होगा तो आपको अलग अलग यहाँ पे इनके पिन डायग्राम्स मिलेंगे। बहुत से ट्रांजिस्टर्स के सेम भी होते हैं, लेकिन इनके अगर आपको पिन डायग्राम्स पता है ना, तभी आप लोग ये पता कर सकते हो कि भाई कौन से ट्रांजिस्टर का एमीटर कहाँ पे, कलेक्टर कहाँ पे, बेस कहाँ पे, और तभी जा करके आप लोग एक्यूरेट ये पता कर सकते हो कि कौन सा ट्रांजिस्टर आपका पीएनपी है और कौन सा ट्रांजिस्टर आपका एनपीएन है, अगर आपको नहीं पता है तो, ठीक है। ट्रांजिस्टर को चेक करने के 3 तरीके हैं, पीएनपी एनपीएन चेक करने के 3 तरीके हैं। एक तो आप इनकी डेटा शीट देख लो, ठीक है। दूसरा, आप इनकी बीटा वैल्यू देख लो। तो डेटा शीट कहाँ से मिलेगी आपको? डेटा शीट मिलेगी सिंपल, आप गूगल पे सर्च कर लो और गूगल पे सर्च करने के बाद आपको पता लग जाएगा कि भाई कौन सा ट्रांजिस्टर आपका एनपीएन है और कौन सा ट्रांजिस्टर आपका पीएनपी है। और थर्ड है कि आप सिंपल मल्टीमीटर लो और मल्टीमीटर से आप इनको चेक कर लो कि भाई कौन सा पीएनपी है और कौन सा एनपीएन है, ठीक है। और ट्रांजिस्टर सही है या गलत है वो किस तरीके से चेक करेंगे हम, उसके लिए मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा और उस सेपरेट वीडियो में मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से हम लोग ट्रांजिस्टर को चेक करते हैं कि ट्रांजिस्टर खराब है या सही है, ठीक है। तो अब मैं लेके आता हूँ मल्टीमीटर और उसके बाद हम लोग चेक करते हैं कि किस तरीके से हम लोग ट्रांजिस्टर को पता करें कि ये ट्रांजिस्टर हमारा एनपीएन है या पीएनपी। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे है हमारे पास मल्टीमीटर और मल्टीमीटर में आपको पता होगा 2 प्रोब्स होती है हमारे पास, एक होता है रेड कलर का और एक होता है ब्लैक कलर का। रेड कलर की जो प्रोब होती है हमारी, उसको हम लोग यूज़ करते हैं पॉजिटिव सप्लाई के लिए, यानी कि अगर आपको कहीं पर भी पॉजिटिव सप्लाई होगी तो वहाँ पे आप रेड कलर की प्रोब्स को यूज़ करोगे। एंड अगर आप किसी भी कंपोनेंट में अगर कोई पॉजिटिव टर्मिनल होगा तो वहाँ पर भी आप रेड कलर की ही प्रोब को यूज़ करोगे। अगर आपका नेगेटिव पावर सप्लाई है, अगर आपकी 0 वोल्ट या फिर नेगेटिव पावर सप्लाई है तो वहाँ पे आप ब्लैक कलर की प्रोब को यूज़ करोगे। एंड अगर आपका कोई भी कंपोनेंट कोई नेगेटिव टर्मिनल है तो वहाँ पे आप लोग यूज़ करोगे ब्लैक कलर की प्रोब को, ठीक है। तो आपके सामने यहाँ पे डिस्प्ले में आपको एक इमेज दिख रही होगी, वहाँ पे हमने पीएनपी और एनपीएन दोनों ही ट्रांजिस्टर्स का पिन डायग्राम, मतलब कि जो यहाँ पे हमारे पास 1015 ट्रांजिस्टर और 547 ट्रांजिस्टर है, इन दोनों के ही डायग्राम आपको यहाँ पे साइड में दिख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद अगर मैं आपको यहाँ पे इन ट्रांजिस्टर्स के बारे में बताऊँ तो यहाँ पे देखो मेरे पास 2 ट्रांजिस्टर हैं और ये वाला ट्रांजिस्टर जो है हमारा, ये हमारा 547 ट्रांजिस्टर है, ठीक है। अब देखो इस वाले ट्रांजिस्टर में हमारा जो राइट हैंड से फर्स्ट वाला लैग जो है, यानी कि फर्स्ट वाली जो टांग है, ये हमारा है बेस, हमारा बीच वाला है और इधर से फर्स्ट वाला या फिर राइट से आपका लास्ट वाला जो टांग है वो हमारा कलेक्टर है। सेम इसी तरीके से जो हमारे पास ये वाला ट्रांजिस्टर है, ये हमारे पास एक पीएनपी ट्रांजिस्टर है और इसकी वैल्यू है 1015। और अगर हम लोग इसको इस तरीके से पकड़ें कि जो इसका फ्लैट एरिया है ना, ये हमारी तरफ रहे, तो जो इसका लेफ्ट से फर्स्ट वाला जो लेग है ये इसका एमीटर है, बीच वाला इसका कलेक्टर है और बेस इसका लास्ट वाला है या फिर राइट से फर्स्ट वाला है। तो अगर आप किसी भी ट्रांजिस्टर को पीएनपी या एनपीएन चेक करना चाहते हो तो इसके लिए आपको एक सिंपल सा सिर्फ एक लैग पता होना चाहिए और वो है बेस। आपको ये पता होना चाहिए कि भाई इन ट्रांजिस्टर का बेस कौन सा वाला टर्मिनल है, ठीक है। यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से रख देता हूँ, ओके। अब ये हमारा है एक एनपीएन ट्रांजिस्टर, ठीक है, BC547 और इसका जो बेस होता है वो इसका बीच वाला लैग होता है, ठीक है, इसकी बीच वाली टांग बेस होती है। लेकिन अगर हम 1015 एक पीएनपी ट्रांजिस्टर की बात करें तो इसका बेस होता है हमारा सबसे
मतलब कि राइट हैंड से फर्स्ट वाला जो हमारा इसका लैग है ना, ये इसका बेस होता है। ठीक है, तो बेस हमको पता लग गया। अब बेस आपको पता लग गया तो पीएनपी ट्रांजिस्टर जो होता है हमारा वो होता है पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। ठीक है, इसका मतलब जो इसका बेस होगा ना वो इसका नेगेटिव होगा। अब बेस पे आप ब्लैक कलर की प्रोब को कनेक्ट करो और उसके बाद रेड वाली प्रोब को आप एमीटर और कलेक्टर इन दोनों ही लैग पे अगर आप कनेक्ट करोगे तो आपकी कंटिन्यूटी यहाँ पे, यानी कि आप जो टेस्ट करोगे इसको तो यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ वैल्यू बताना चाहिए। सेम इसी तरीके से अगर मैं एक एनपीएन ट्रांजिस्टर को चेक करता हूँ तो उस केस में बेस पे मैं लगाऊंगा रेड कलर की प्रोब, क्योंकि एनपीएन जो होता है हमारा वो नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव होता है। तो बेस पे हम लोग रेड कलर की प्रोब को लगाएंगे और उसके बाद ब्लैक कलर की जो प्रोब होगी उसको एमीटर और कलेक्टर दोनों पे लगाएंगे, तो दोनों पे ही कुछ ना कुछ वैल्यू आनी चाहिए। तो चलो मैं मल्टीमीटर को सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे, जो आपको ये सिंबल्स दिख रहे होंगे डायोड, कंटिन्यूटी, रेजिस्टेंस और कैपेसिटर का। तो मैं इसको करता हूँ यहाँ पे सेलेक्ट। अब आपको जो ये ऑटो वैल्यू मिलेगी ना, मतलब ऑटो जो ये सेलेक्ट करता है वो किलो ओम यहाँ पे रेजिस्टेंस को सेलेक्ट कर रहा है। तो मैं यहाँ पे क्या काम करता हूँ, सेलेक्ट के बटन को यहाँ पे प्रेस करता हूँ और उसके बाद इसको लेके आता हूँ डायोड पे, और इसमें आपको एक डिफॉल्ट वैल्यू दिख रही है 1.6246। ठीक है, ये आपको दिख रही है, कोई बात नहीं। अभी हम लोग चेक कर रहे हैं यहाँ पे BC547 को। तो मैंने आपको बताया कि इसकी जो बीच वाली लैग है, ये वाली लैग है इसका बेस। तो मैं इस पे कनेक्ट करता हूँ रेड कलर वाली प्रोब को, क्योंकि ये होना चाहिए पॉजिटिव हमारा। तो इसको मैं क्या काम करता हूँ, रेड कलर की प्रोब को बेस पे कनेक्ट करता हूँ। अब मैं ब्लैक कलर की प्रोब को इस वाली टांग के ऊपर लगाता हूँ, फर्स्ट वाली पे। ठीक है, ये हमारा एमीटर है और ये वाला है हमारा नेगेटिव टर्मिनल, ये नेगेटिव होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो हमारा मल्टीमीटर वैल्यू बता रहा है 0.677 समथिंग, कुछ इस तरीके से ये हमको वैल्यू बता रहा है। अब इसी ब्लैक कलर की प्रोब को मैं लगाता हूँ कलेक्टर पे। ओके, तो देखो यहाँ पर भी ये वैल्यू बता रहा है। अब मैं सेम ब्लैक कलर की प्रोब को लगाता हूँ बेस पे। ये देखो आप, मैंने इसको बेस पे लगाया और बेस पे लगाने के बाद अब मैं एमीटर और कलेक्टर दोनों पे ही अगर इस देखो मल्टीमीटर की प्रोब को अगर लगाऊं तो ये कोई भी वैल्यू नहीं बताएगा। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा एक एनपीएन ट्रांजिस्टर। अब देखो ये हमारे पास एक पीएनपी ट्रांजिस्टर है, और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो हमारा 1015 ट्रांजिस्टर है, इसका राइट हैंड में से जो फर्स्ट वाला जो ये वाला लैग है, ये वाला होगा हमारा बेस। तो जब ये वाला बेस होगा तो यहाँ पे हम किसको कनेक्ट करेंगे, यहाँ पे हम लोग कनेक्ट करेंगे ब्लैक कलर की प्रोब को। ठीक है, ये मैंने ब्लैक कलर की प्रोब को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। अब इसकी लैग छोटी है क्योंकि मैंने ये पीसीबी में से निकाला है ना, इसलिए आपको शायद यहाँ पे कनेक्ट होता हुआ दिखेगा नहीं। ओके, ठीक है, तो अब मैं इस रेड कलर की प्रोब को एमीटर और कलेक्टर, यानी कि बीच वाला हमारा कलेक्टर है। अब यहाँ पे आपको जो राइट साइड में जो पिन दिख रही है या राइट साइड में जो आपको लैग दिख रहा है ना, ये है इसका एमीटर। तो सबसे पहले मैं एमीटर पे लगाता हूँ रेड कलर की प्रोब। तो यहाँ पे देखो जैसे ही मैंने राइट साइड से फर्स्ट वाले टांग पे या फर्स्ट वाले लैग पे मैंने मल्टीमीटर की रेड कलर की प्रोब लगाई, तो यहाँ पे देखो इसकी वैल्यू चेंज हो रही है। ठीक है, मल्टीमीटर वैल्यू दिखा रहा है। अब अगर मैं बीच वाली टांग पे या बीच वाली लैग पे अगर मल्टीमीटर की प्रोब लगाता हूँ तो यहाँ पे देखो अब भी इसकी वैल्यू चेंज हो रही है। अब मैं बेस पे अगर रेड कलर की प्रोब लगा दूँ और उसके बाद अगर मैं इसको चेक करने लगूँ तो यहाँ पे देखो इसमें कोई भी चेंजेस नहीं आएंगे। ठीक है, यहाँ पे देख लो कोई भी चेंजेस नहीं आएंगे, यहाँ पे कोई भी वैल्यू यहाँ पे चेंज नहीं होगी। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग चेक कर सकते हैं। और एक चीज़ मैं आपको और यहाँ पे बता दूँ कि अगर आप लोग यहाँ पे इस तरीके से अगर आप लोग चेक कर रहे हो ना, तो जरूरी नहीं है कि भाई ट्रांजिस्टर का कौन सा लैग बेस है, कौन सा कलेक्टर है और कौन सा एमीटर है। वो आपको यहाँ पे चेक करना पड़ेगा कि कलेक्टर कौन सा है, बेस कौन सा है और एमीटर कौन सा है। अब आपको अगर ये भी जानना है कि अगर हम किस तरीके से चेक करें कलेक्टर कौन सा है, बेस कौन सा है और एमीटर कौन सा है, तो इसके लिए भी मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। तो उसके लिए प्लीज़ आपको वीडियो के नीचे कमेंट करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे सभी हम लोग ऐसी भी चेक करेंगे कि हम लोग ऐसी इसको किस तरीके से चेक करते हैं, और बाकी हम लोग धीरे धीरे पीसीबीज में हम लोग फॉल्ट भी चेक करेंगे कि हम लोग पीसीबी में फॉल्ट किस तरीके से चेक करते हैं, किस तरीके से हम मल्टीमीटर की मदद से एक फॉल्ट को ट्रेस करते हैं पीसीबीज के अंदर। ओके गाइज, तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंडों में भी जरूर शेयर करें। और आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें आप प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में जो बेल आइकॉन है उसको ऑन कर लीजिए ताकि आपको हमारी सभी न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।